गाड़ी में फोटो होगा। हाँ, सही जवाब है ना बाबू। सर पर रखे हैं। मौका मिला है अभी। हाँ हाँ, रहा नहीं जाता। कितना सामान ले जाओगे? क्या आंखों में पड़ गया कि दांतों में क्या हो गया? किसका पता नहीं। सब बाबूजी आ गई। बाबूजी बहुत हाँ, स्टोर में सामान